हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक्यूप्रेशर से बताने जा रही हूँ कफ और हॉर्स वॉइस का ट्रीटमेंट। कफ और साथ में जो आवाज़ भारी खरखरी हो जाती है कफ की वजह से, उसका ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ। क्योंकि ये जो मौसम है, जैसे बरसात का मौसम हो रहा है और नमी ज़्यादा हो रही है, ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा हो रही है, इन्फेक्शन हर तरफ हो रहा है। इसकी वजह से क्या हो रहा है, कुछ लोगों के लंग्स में सही से ऑक्सीजन नहीं हो रही है और कफ इकट्ठा हो जा रहा है। फिर कफ यानी फिर खांसी हो जा रही है, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, साथ ही साथ फिर जो आवाज़ में है भारीपन और खरखरी आ जा रही है। और जो खांस रहे हैं तो उसमें सीने में भी खरखरी आ रही है। ठीक है, इस चीज़ का आज मैं ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ। पहली चीज़ तो ये जो ह्यूमिडिटी है, कुछ लोगों के जो लंग्स होते हैं, लंग्स में अगर उनकी किसी तरह की प्रॉब्लम हुई होती है या अस्थमा रिलेटेड प्रॉब्लम हुई होती है तो उनको ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है। क्योंकि उनके क्या होता है, पूरा जो वो एरिया होता है वहाँ पे ह्यूमिडिटी चोक कर देती है और उनको ऑक्सीजन नहीं मिल पाती है। और फिर इसके अलावा अगर इन्फेक्शन ज़्यादा है, क्योंकि बंद कमरे में भी अगर ज़्यादा देर बैठेंगे नमी में, तब भी इन्फेक्शन होने का डर ज़्यादा रहता है। तो वही इन्फेक्शन अगर लंग्स में जाके हो गया है नोज़ के ज़रिए, क्योंकि नाक सांस लेती है, चाहे आप कहीं पे भी किसी भी जगह को मूव करें, चाहे कमरे के अंदर रहे, घर के बाहर रहें, घर के अंदर रहें, तो नाक के ज़रिए, सांस के ज़रिए जो बॉडी के अंदर एंटर कर जाता है। तब ऐसा क्या होता है, क्योंकि हर जगह नज़ला, खांसी, ज़ुकाम चल ही रहा है, वायरल चल ही रहा है, तो उसकी वजह से कुछ लोगों की बॉडी की इम्यूनिटी थोड़ी वीक होती है, तो वो उनको तेज़ी से कैच करने लगता है। जब वो कैच करने लगता है या कुछ ऐसी मेडिसिन भी खा रहे होते हैं, उसमें वार्निंग लिखी होती है कि ब्रोंकाइटिस होने की वार्निंग लिखी रहती है, वो ध्यान नहीं देते, वो खाई जाती है। ठीक है, अब वो जब खाई जाती है तो वो भी इफ़ेक्ट कर देती है। अब हो गया है कि कफ और आवाज़ भी भारी हो गई, हॉर्स वॉइस जिसको बोलते हैं, घोड़े वाली जैसी आवाज़ जैसे जिसको बोलते हैं। ठीक है, अब ये सब चीज़ें हो चुकी है, तो इसी चीज़ के लिए आप ट्रीटमेंट कर रहे हैं। अब आपने कफ सिरप भी पी लिया, आपने काढ़े भी बना के पी लिए, तब भी सॉल्यूशन नहीं हो रहा है। कितनी मेडिसिन खा ली तब भी कंट्रोल में नहीं आ रहा है। और कहते हैं कि बाम भी लगा लो, विक्स भी लगा लो, ये भाप भी ले लो, तो ये सब चीज़ें कर भी रहे हैं तब भी कंट्रोल में नहीं आ रहा है। तो इसी चीज़ के लिए आज मैं ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ। लगाने के लिए ज़रूरत होगी डॉक्टर टेप की, पेपर टेप की, किसी मेडिकल या सर्जिकल की शॉप से ले लीजिएगा। 1/2 इंची का टेप है, स्किन फेलियर टेप है, कोई और सा टेप नहीं यूज़ करके, इस बात का ध्यान रखिएगा। जिन्होंने कोर्स करा उन्हें पता है एक्यूप्रेशर में यूज़ होती है बियल मैग्नेट, जो एक तरह से वाइट होती है, एक तरह से येलो होती है, टोन सीडर का काम करती है, प्लस माइनस एनर्जी होती है, नॉर्थ पोल साउथ पोल। ये बियल मैग्नेट ह्यूमन बॉडी एक्यूप्रेशर पॉइंट को स्टिमुलेट करने के लिए, बैलेंस करने के लिए बनाई गई है। इसमें पावर उतनी दी गई है कि ह्यूमन बॉडी एक्यूप्रेशर पॉइंट को स्टिमुलेट कर सके और बैलेंस कर सके। पॉइंट जो मैं बताने जा रही हूँ वो बताने जा रही हूँ TCM का। जिन्होंने TCM पढ़ी है वो लोग समझ जाएंगे, बाकी लोग लोकेशन देख करके पॉइंट लगा लीजिएगा। TCM के पॉइंट पे आपको बियॉन्ड मैग्नेट लगानी है। जिनको कलर की नॉलेज है वो लोग कलर लगा सकते हैं, पर ध्यान रखिएगा जो लोग कलर लगाएंगे तो अगर कलर लगे हुए एरिया पे पानी लग गया, पसीना आ गया, तो उसको रीअप्लाई कर लीजिए। क्योंकि कलर पे अगर पानी लग गया तो उसका फंक्शन पॉइंट का ख़त्म हो जाता है, इसलिए रीअप्लाई करना पड़ता है। ठीक है, और जो लोग कलर लगाएंगे तो उसके ऊपर मैग्नेट नहीं लगाइएगा, या तो कलर से ट्रीटमेंट कर लीजिए या फिर मैग्नेट से ट्रीटमेंट कर लीजिए, एक ही मेथड यूज़ करिएगा। पॉइंट की लोकेशन समझ लीजिए। ये देखिए हमारी इंडेक्स फिंगर है, इंडेक्स फिंगर में जो थंब की तरफ मेरिडियन चलती है वो लंग्स की चलती है। ठीक है, तो ये जो पॉइंट है अपर जॉइंट से जब मिडिल जॉइंट की तरफ बढ़ते हैं तो ये पॉइंट आता है लंग्स का 7 पॉइंट, LU7। अब हाँ, कफ भी है और हॉर्स वॉइस भी हो रही है, तो इस पॉइंट को करा जाएगा। सीडेड करने का तरीका रहेगा कि बियॉन्ड मैग्नेट पेपर टेप में से जब येलो विजिबल होता है तो इसको कहते हैं सीडेड, और जो स्किन पर टच होना है वो वाइट कलर का टच हो जाएगा। और इस तरह से ये दोनों हाथों की इंडेक्स फिंगर में पॉइंट आएगा, इसको लगा लीजिए। 12 से 16 घंटे लगा के रखिए या डेली लगाइए जब तक कि आपकी ये रिलीफ ना हो जाए। ठीक है, और इसके अलावा जो भी अगर पता चल गया है कि कफ किस तरह का हो रहा है, ठीक है, रीज़न अगर डिटेक्ट हो गया, कभी कभी निमोनिया भी होता है, ब्रोंकाइटिस भी होता है, तो उसके पॉइंट अलग से ऐड ऑन करे जाएंगे। फीवर है तो उसके पॉइंट अलग से ऐड ऑन करे जाएंगे। इससे फीवर कंट्रोल नहीं आता है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, ताकि लोगों को पता चल जाए कि पीछे से सभी तरह की डिजीज़ को ट्रीट कर देते हैं, क्योर कर देते हैं, कंट्रोल कर देते हैं, रूट कॉज को ठीक कर देते हैं। फ्यूचर में हमारा कभी प्रॉब्लम नहीं आती है। बस लाइफ स्टाइल ठीक रखना होता है। बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा जब भी मैं नया वीडियो
अपलोड करूँगी तो आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगा। लाइक करना ना भूलिएगा। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू वेरी मच। सी यू नेक्स्ट टाइम।